हेलो फ्रेंड्स, मैं बहुत दिनों से एक कमेंट नोटिस कर रही हूँ। बहुत सारे फ्रेंड्स के आ रहे हैं कमेंट्स कि जब वो शॉर्ट्स वीडियो करना चाहते थे, पर जब वो शॉर्ट वीडियो एकदम अपलोड करके रेडी होता है तब देखा जाता है कि उसमें इको आ जाता है। तो मेरा भी ऐसा हुआ। तो देखिए आपका शायद ऐसा हो रहा है कि नहीं। अगर इससे आपका एकदम सेम केस हो रहा है तो ये वीडियो से आपको फ़ायदा मिलने वाला है। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो ये जो लास्ट वाला वीडियो है इसको तो आपने